एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य को शीघ्र आसब मौसुमी 48 घंटा मध्य प्रचंड बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा को नहीं सतर्कता जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेज ओडिशा रे आगक केउ सब जिले में अधिक अधिक मात्रा वर्षा रही एवं घड़घड़ी पवन रही भिडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर थी बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन रखु जहाँफल न्यूज लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। लेट नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य को शीघ्र आसब मौसुमी आसंता 2 दिन 3 दिन मध्य दक्षिण पश्चिम मौसुमी बायु ओडिशा को छुईब बोली जमापड़ी। मौसुमी छुईबा पाग अनुकूल रही बेले आसंता 48 घंटा मध्य राज्य में प्रचंड बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षार संभावना रही। वज्रपात को नहीं 20 जिला को हलदिया सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग विभाग। दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षा संभावना रही। गंजाम, गजपति, रायगड़ा, मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, कंधमाल रे प्रबल अति प्रबल वर्षा रही बोली जमापड़ी। सूचना जे मौसम के बाट बढ़ाइबारे सहायक करुछे काल बैशाखी। 8, 9, 10 तारिख में पश्चिम ओडिशा रे हेबो ग्रीष्म प्रभाव। बरगढ़, बलांगीर, नुआपड़ा ग्रीष्म प्रभाव को नहीं सतर्कता जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र। तेबे एही समय 40 ରୁ 43 डिग्री पर्यंत तापमात्रा रेकर्ड होई पारे। 5 ରୁ 6 दिन पर्यंत गरम और गुड़गुड़ी ओडिशावासी को छटपट कराइबो बोली जमापड़ी। से आपण मैंने अलर्ट रहतु। तेज आपड़ क्यों अंचल आम वीडियो को देखुंत आपण जिले में वर्षार परिमाण क्यों भाई रही कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। जदि वीडियो भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी सहित वीडियो को अधिक अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल में नुआ अच्छा प्रथम थर आम चैनल में वीडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर थी बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखु जहाँफल न्यूज लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।